గోనేగంటలో నిరుపేద ముస్లింలకు రేషన్ కిట్లు పంపిణీ చేశారు ఈ సందర్భంగా మాట్లాడుతూ పవిత్ర మసీదుల్లో సేవ సేవలందించే మౌజన్లకు నిరుపేదలకు రేషన్ కిట్ల పంపిణీ కార్యక్రమం చేశామని ఈ కార్యక్రమంలో ముఖ్య అతిథులుగా మాజీ సర్పంచ్ ఫిజ్ చాంద్ బాషా షాహిద్ రఫీక్ అహ్మద్ డాక్టర్ నూర్ అహ్మద్ అబ్దుల్ జలీల్ హాజరయ్యారు ఈ సందర్భంగా వారు మాట్లాడుతూ పవిత్రమైన ఖురాన్ సిద్ధాంతం ప్రకారం సంపాదించిన దానిలో పేదవారి కొరకు కనీసం నూటికి రెండు రూపాయలైనా దాన ధర్మం చేయాలని పేర్కొన్నారు మనం మసీదు అంటే పవిత్రంగా ఆలోచన చేయాలని దీన్ని ఒక ఎంతో పవిత్రమైన మనసుతో సేవలు చేయాలని ప్రతి ఒక్కరూ స్వార్థంతో ఎటువంటి సహాయ సహకారాలు కూడా చేయకూడదని నిస్వార్థంగా సేవ చేయాలని ఆ భగవంతునికి అదే ఇష్టమని ఈ సందర్భంగా వారు తెలియజేశారు అలాగే ఉచిత డెడ్ బాడీ ఫ్రిజర్ సేవలు పవిత్ర మసీదులకు ఆర్థిక చేయుత పేదల వివాహ శుభకార్యములకు చేయుత అందించడం విద్యార్థులకు నోటు పుస్తకాలు పంపిణీ చేయడం అనాథలు ఎవరైనా చనిపోతే వారిని అంత్యక్రియలు చేయడం ఈ సేవా కార్యక్రమాలన్నీ ఈ संदर्भंगा जरूरतాయని రెహమాన్ వెల్ఫేర్ సొసైటీ అధ్యక్షులు అమ్మా దుషైన్ उपाध्यक्षుడు मंसूर తెలియజేశారు జర్నలిస్ట్ టైమ్ గజేంద్ర రెడ్డి గోనేంగల్ సార్ ని రూమా టై karenge jiske data mein nahi hona alfaz bhi nahi aana ekdam ghatiya kase mein logo ko tay karenge ghatiya bolto wo kaam ko halka samajte ab jo kaam ko halka samjhayi use kamzor aur thoda nahi balki mohan ka jo maqam hai allah ke nazdeek bahut bada hai lekin mohan

हम लोग दू को साथ देते दे थे अभी ऐसे काम करने से साथ देना जरूरी है अगर वक़्त में कालू और तो मौजन के लिए बात बोले मैं कभी हमारे मौजन को जाने में से बोल देना मस्जिद तेरी है पहला दूध महूजन बाद में इमामत जिम्मेदारी इमामत बाद में मौजन पहली बात है चांदर सांस बोलेंगे मौजूद साहब बोलो तो नहीं तो नाम से बुराए मोदी घर सिलाए तो तो मस्जिद का तरीका ने जमात का तरीका ने बोले होना मौजन के उतना है, है उसे तुम लोग उसे कर उसे कर बलत ले तुम्हें अच्छा करो मैं कभी बोलता बोलते रहो तो स्मैल को कभी तू चम बोलो तू चमत दो किनको तो। मौका वो तेरा सीट है मौजन साहब बोलते तो कभी इमामत से बोली सीख कभी इमामत नहीं बोले तो नमाज पढ़ने का तरीके भी सीखना चांदा साहब से बोले सकना और आदनी में देख में देखो ना इमामत कभी नहीं टाइम नहीं मिले तो तरह साबित नमाज पढ़ा दो दिन मस्जिदों में देख रहा देखो भी मस्जिद में तरा में थे पढ़ाते नहीं बोले तो साहब इस पढ़ा थे अब जो कुछ ना देखे सुना को, कम से कम चार चार पाँच आदमी पढ़ा रहे उनके नाम का माम बोल सकते उन अच्छे से अच्छा बोल सकते पढ़ा सकते हैं तो मोहजन साबित सीखने का तरीका सीखो कभी इमामत हमें एक छोटा खिदमत का काम कर रही है ऐसा मौजनों के लिए चौफा देना चाह रही हूँ मदद है चौफे के साथ साथ मैं एक वादा करता हूँ पूरे हाफिज हाफिजों को जवानों को और मौजनों को एक एक जोड़ा कपड़े सिलाते हूँ माशाला तुम्हें कितना तो होती हूँ वो कोलसा कपड़ा लेती हूँ हाफी साहब को शाकिब वाले जाओ उनकी गलसा कपड़ा पसंद आता वो दिला के उसकी मजदूरी भी मैं देता हूँ बोले अल्लाह उनको देने की फ्री करें अमीन बोलो लो है अमीन बोलो हम एक नौजदान को और पेशवान को एक जोड़ा कपड़े किसकी तरफ से हमारे नौजवान असलम भाषा की तरफ से उनके बेटे की तरफ से अल्लाह उनको देने को कबीर करे अल्लाह उनको जबा खाए दे और तरक्की करे उनकी नौकरी में उनके पेशे में अल्लाह दुगना दे क्योंकि ऐसा देने वालों को हमें इंक्रेज करना है उनको दुआ देना है क्योंकि आयदा साल और बड़ा खत्म उठाते इनशाला दुआ करेंगे हमें इंशाला और रहनुमा वेलफेयर सोसाइटी के लिए भी दुआ करो एक प्लेटफॉर्म जोड़ा रहन वेलफेयर सोसाइटी बनाया नहीं बनाया, बनाया तो हमें ऐसे काम कोई अपने घर में कोई गरीब बच्ची शादी हो रही तो उनका है हमारे तक जाकर सुनाओ हमें जितना हो सके इन बड़ों से मेरा नाम नयाना लोकेश में रहनुमा तालीम तबाही तंजीम मैं नहीं इसमें मैं बड़ा नहीं इसमें तुम्हें सुख है इसमें पूरे योजना है पूरे हादसा है जो भी हमारे गांव से ताल्लुक रखते हैं उन सबका ताल्लुक रहनुमा से है रहनुमा का मतलब क्या मालूम किसका भी मेरे घर वालों का नाम नहीं और किसी का नाम नहीं रहनुमा तो रहनुमाई करना तुम्हारा साथ देना तुम्हारी मदद करना तुम्हारी बुराई के वक्त में भी अच्छाई से आगे साथ देना इसका मतलब है रहनुमा जब तक हमारे साथ में हमारे जिसमें दूरी रहेगी इनशाला इंशाल्लाह तमाम लोगों के लिए के जज्बे से आपके सामने आएंगे इन इस प्रोग्राम को कवरेज करने के लिए हमारे मीडिया भाई भी एक एक पैगाम देना चाह रही हमें मैं बुराई नहीं कर रही एक पैगाम ये पैगाम देना चाह रही ऐसे प्रोग्राम और करेंगे इन करिए भाई हमारी खान को हमें इकट्ठा करना है एहतियात करना है कवरेज मालूम एहतियात यूनिटी का बातें मालूम आई का मतलब मना एक आदमी को जो उराजे एक न होते हमारा काम कामयाब नहीं होता इसलिए अब इंशाला आएगा हमारे बहुत सारे मसाइल है मसाइल का मतलब प्रॉब्लम्स है हमारे मुसलमानों के उन प्रॉब्लम्स के लिए हमें काम करना है इंशाला कभी भी हम दावत देते तो जरा लगभग कहते हुए तुम्हें आ गया है समझो वो काम हमारा आगे करता अब तब तक हमें इलेक्शन काफी चंदा शेखर जो भी थे अल्लाह की अल्लाह उनकी मजाक कर दे দু শুক্রিয়া চুক্তি মাধ্যমে অতি ভাবো বাবা दुणा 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 है जो शुक्रिया आपका आजादा और इंशाल्लाह इंशाल्लाह बना देंगे इन लोगों को हाथों के हवाले कर रही है अल्लाह गुजार दे देने वालों के और लेने वालों को अल्लाह गुजार खेर दे